बयाना से बड़ी खबर, जहां गुरुवार सुबह से लगातार हो रही झमाझम बारिश ने पूरे इलाके का मौसम बदल दिया है। तेज धूप और उमस से परेशान लोगों को आखिरकार राहत मिल गई है। बारिश के चलते तापमान में गिरावट दर्ज की गई और मौसम एकदम सुहावना हो गया। हालांकि लगातार बारिश से सड़कों पर पानी भर गया और निचले इलाकों में जलभराव की स्थिति बन गई, जिससे लोगों को कुछ परेशानी भी झेलनी पड़ रही है। वहीं किसानों के चेहरे इस बारिश से खिल उठे हैं, क्योंकि यह फसलों के लिए बेहद फायदेमंद साबित होगी। स्थानीय प्रशासन ने जलभराव से निपटने के लिए व्यवस्थाएं शुरू कर दी है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों तक और बारिश की संभावना जताई है।